फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूँ ज़ा। तो आज मैं आपको काढ़े की रेसिपी बताने वाली हूँ जो कि बहुत सारी चीज़ों में काम आएगा, लाइक इम्यूनिटी बूस्ट करने में, एनर्जी ग्रो करने में, सर्दी हो, खांसी हो, और आपको ये कोविड में भी बहुत हेल्पफुल रहेगा। तो आप जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए, और सब्सक्राइब के पास वाले बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिए ताकि जब भी मेरी न्यू वीडियो आएगी सबसे पहले आपको पता चल जाएगा। तो चलिए देखते हैं। मैंने यहाँ इंग्रेडिएंट्स लिया है जो कि कुछ यूँ है: थोड़ी सी अदरक, 8 काली मिर्ची, 5-6 लौंग, थोड़ी सी अजवाइन, 4 दालचीनी के टुकड़े, थोड़ी सी हल्दी। तो चलिए काढ़ा बनाने के लिए चलते हैं। गाइस, मैं किचन में आ चुकी हूँ और मैंने जो ये साबित अदरक ली थी उसको मैंने इसका छिलका निकाल लिया है और मैंने इसको ऐसा ओखली में उसको कूट लिया है। तब हम इसको साइड में रख देते हैं। तो मैंने यहाँ एक बर्तन लिया है, हम इसको स्टोव ऑन करेंगे, हाई फ्लेम पे इसे रखेंगे। अब हम इसमें डालेंगे 1/2 लीटर वाटर। तो गाइस, मैंने पानी डाल दिया है। अब हम इसमें डाल देंगे अदरक। अब हम इसमें डाल देंगे ये काली मिर्ची, लौंग, अजवाइन और ये दालचीनी, ये सब डाल देंगे। अब हम हल्दी डालेंगे और हल्दी हम इतनी सी लेंगे, हम इतनी थोड़ी सी हल्दी लेंगे। तो गाइस, मैंने पूरे इंग्रेडिएंट्स डाल दिए हैं, तो ये पक रहा है। और गाइस, ये काढ़ा बहुत इफेक्टिव है। अगर आपको सर्दी हो, खांसी हो, गले में दर्द हो, ये काढ़ा आपको पूरे प्रॉब्लम से दूर रखेगा। और अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी है तो आप 2 टाइम लीजिए, सुबह शाम 2 टाइम लीजिए, ठीक है। और 7 दिन तक ऐसे ही लीजिए तो आपके 100% पूरी खांसी, ये सब सर्दी, ये सब पूरा प्रॉब्लम से आपको ये दूर रखेगा। देखिए गाइस, ये खोल रहा है। अब हम इसको मीडियम फ्लेम पे ढक्कन ढक के 10 मिनट तक के लिए छोड़ देंगे। तो मैं आपको मिलती हूँ अभी 10 मिनट के बाद। तो अब देखिए गाइस, 10 मिनट हो चुके हैं और ये काढ़ा अच्छे से पक चुका है। अब हम इसे सर्व करने के लिए चलते हैं। तो देखिए गाइस, मैं इसे छान के इसे सर्व कर लिया है और ये बहुत इफ़ेक्टिव रेसिपी है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, और सब्सक्राइब के पास वाले बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिए ताकि जब भी मेरी न्यू वीडियो आएगी सबसे पहले आपको पता चल जाएगा। तो गाइस, तो मैं आपको मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए बाय।